एक्सक्यूज मी गाइस, इधर वॉशरूम किस साइड है? ओह थैंक यू सो मच। झकास चीज दिखाओ क्या? ये क्या है? मजा आया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। हेलो दोस्तों, तो वेलकम हो गया आपका मेरे YouTube चैनल पर। तो आज की रिएक्शन वीडियो लेके आए हैं प्रैंक। तो आपने वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी, एंड तक देखनी है। तो अभी तक आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो की टॉपिक की तरफ। एक्सक्यूज मी गाइस, इधर वॉशरूम किस साइड है? ओह थैंक यू सो मच। आगे देखे मजा आएगा। झकास चीज दिखाओ क्या? कैसे कैसे लोग आ जाते हैं यार। ये क्या है? मजा आया। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। हमारा भाई जोगिंदर। आगे देखे मजा आएगा। Oh my God! Wow!你别笑。कमाल यार। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? आगे देखे मजा आएगा। भगवान, कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। क्या हुआ? कैसे हुआ? तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। कब हुआ? मैं कौन था यू? मैं क्या था यू? गया कहाँ? अभी मजा आएगा।
कमाल कर दिया यार। ओ भजन क्या हो गया ध्यान से? ये बाबूराव का स्टाइल है। आगे स्वाद फूलों वाले टैल्क से मिले सिर्फ खुशबू, लेकिन नवरत्न कूल टैल्क से मिले खुशबू ही नहीं ठंडक। बड़ा हरामी हो बेटा। कमाल की वीडियो ले रही है यार, पूरी देखनी वीडियो है। रुको जरा। वॉशरूम ही है। ये क्या हुआ? देखिए जरा मजा आएगा। खोए कैसे दिए? 40 20 की प्लेट खत्म हो गई। खत्म हो गई। 30 वाली है। चलो 1 मिनट रुको। तो
कैसी लगी दोस्तों आपको आज की वीडियो रिएक्शन, तो आपने कमेंट में ज़रूर बताना है। तो अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें। इससे ये होगा कि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। तो यार किस तरह की आपको वीडियो लगी है आपने ज़रूर कमेंट में बताना। तो यार ये देखो ना, जब वो अपना क्या कहते हैं वॉशरूम के बहाने प्रैंक कर रहा था भाई, यार इतनी मज़े की वीडियो आपके लिए लेके आते हैं तो यार एक लाइक तो बनता है ना, बनता है कि नहीं? तो भैया आपसे कह रहा हूँ जो देख रहे हो, एक वीडियो को लाइक कर दिया करें प्लीज़, रिक्वेस्ट इतनी सी होती है हमारी, और तो कुछ भी नहीं होता यार। तो आपने कमेंट में ज़रूर से बता के जाना है कि आपको वीडियो किस तरह की लगी। तो मुझे तो इस वीडियो की 4 बातें बहुत प्यारी लगी हैं। ये प्रैंक ज़रा हंसी वाला था कि दुनिया को हंसाने के लिए जस्ट, बाकी रियल लिंक मैं दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो आपने वहाँ से जाकर रियल वीडियो देखनी हुई तो देख सकते हैं। तो बाकी मिलते हैं कल की वीडियो के साथ, बाकी अल्लाह हाफिज़।